नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अरुण रॉय अपने YouTube चैनल में आपको फिर से स्वागत करता हूँ। आज मैं आपको होम्योपैथिक मेडिसिन के द्वारा कोल्ड वेव यानी शीतलहर से बचने के लिए जानकारी दूँ। अभी ठंड का मौसम आ चुका है। पूरे भारत में शीतलहर चल रहा है। इस समय आप घर से बाहर निकलते हैं और ठंडी हवा में जाते हैं तो आपको ठंड हवा लगने से सर्दी, खांसी, बुखार या छींकें आने लगता है या घबराहट, बेचैनी की तरह बुझाता है। कभी कभी चक्कर आ जाता है। इस तरह से परेशानी से बचने के लिए आज मैं आपको 2 मेडिसिन के द्वारा एक कॉम्बिनेशन के बारे में बताऊंगा, जिसे आप लेते हैं शीतलहर से परेशानी से बच जाएंगे। पूरे शरीर कपकपाने लगता है, सर में दर्द होने लगता है, बदन दर्द करता है। इस तरह से परेशानी से बचने के लिए आप किसी भी होम्योपैथी शॉप में जाइए, वहाँ से 2 मेडिसिन लाना है। पहला है एकोनाइट नेप 30 पोटेंसी में आपको लेना, 30 ml के पैक में आप ले आइए। और दूसरा है डलका मारा, उसे भी आप 30 पोटेंसी में ही 30 ml के पैक में ले आइए और वहीं से एक खाली बोतल ले लीजिए। वहाँ पर आपको आसानी से मिल जाएगा और घर पर ला करके उसे अच्छे से गर्म पानी करके बोतल को साफ कर लीजिए और उसके बाद उसी खाली बोतल में आप बराबर मात्रा में दोनों मेडिसिन को मिला लीजिए। यानी 30 ml में आप एकोनाइट नेप ले रहे हैं तो 30 ml ही आप डलका मारा को भी उसमें मिला दीजिए और मिलाने के बाद अच्छा तरह 8 बार 10 बार उसे हिला दीजिए। वह बिल्कुल मिक्स हो जाएगा। उसके बाद आप घर में रख लीजिए। और कभी भी आप घर से बाहर ठंड हवा में निकल रहे हैं उस समय आप 2 बूंद पी लीजिए। आप ठंड हवा में निकलेंगे, हवा तो आपको लगेगी लेकिन उससे किसी तरह का परेशानी नहीं होगा। ठंड हवा लगने से आपको बॉडी का टेम्परेचर डाउन हो जाता है, पूरा शरीर कपकपाने लगता है। इस तरह का परेशानी आपको नहीं होगा। अगर आपको ठंडी हवा लग गई और उससे बेचैनी होने लगा, शरीर कपकपा रहा, छींकें आने लगा, बुखार, सर्दी, खांसी, इस टाइप का परेशानी होने लगा है तो आप जो कॉम्बिनेशन के बारे में मैंने बताया हूँ उसे आप 2 बूंद डायरेक्ट टन में पी लीजिए और प्रत्येक 10-10 मिनट पर 2 से 3 बार आप ले लीजिए। आपको आराम लगने लग जाएगा। उसके बाद आप 2-2 घंटा के अंतर से 1 से लेकर 2 दिन तक लीजिए, आपको बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर खांसी होने लगता है आप उसके साथ में विजल मिक्सचर, कफ सिरप 10-10 ml करके दिन में 3 बार लीजिए। किसी तरह का भी खांसी हो उसमें ठीक हो जाएगा। अगर बुखार तेज रहता है तो आप
बायोकेमिक 11 नंबर है, आप उसे भी साथ में ले सकते हैं। 4 गोली दिन में 3 बार हल्का सुसुम पानी के साथ आप बायोकेमिक को लीजिए। इससे आपको बहुत जल्द बुखार भी ठीक हो जाएगा और जो ठंड लगा होगा वो ठंड भी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक का बटन दबा दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा।